थोड़ा सा बताएंगे सर, आपको ये जो कानों में आप बता रहे हैं कि आपको जुड़ी है, आपको कब से ये प्रॉब्लम है? थोड़ा सा दूर से बोलिएगा। 8-9 महीना हो गया। 8-9 महीना हो गया। तो आज हम आपको बताएंगे कि जब टाइनिटियस का जो प्रॉब्लम होता है तो उसको न्यूरोथेरेपी की हेल्प से किस तरीके से ठीक किया जा सकता है। एक बात का ध्यान रखेंगे, इसके अंदर आपने बादी चीजें और जो आपकी खट्टी चीजें होती है उसका आपने परहेज करना है, ठीक है? करेंगे। अब मन को शांत करके जरा देखिएगा कि आवाज आ रही है आपको, ठीक है? अब ज्यादा तेज तो नहीं आ रही है? वेरी गुड। अगर आपको भी टाइनिटियस का प्रॉब्लम है तो आप न्यूरोथेरेपी की हेल्प से बिना दवाइयों के अपना ये प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं।